जी आज हम बताएंगे कि होंडा 95D16 इंजन की टाइमिंग कैसे बांधते हैं। और ये इसका एक निशान ये है और दूसरा ये टाइमिंग प्लेट पे है। ये है क्रैंक का निशान और उसके बाद है ये केम का, एक ये है और दूसरा ये है। ये जो है इसके सामने होना चाहिए और ये वाला उसके सामने होना चाहिए। और अप जो है ऊपर आना चाहिए। मेन निशान यही है कि ये सीधा होना चाहिए इस कट को। होंडा है 95D16 इंजन।